Hi guys, this is me Harry. Right now I am at Rishikesh. It is very beautiful place. You can see that is Lakshman Jula. I've been here to do some adventure activities. Well, अभी मैं जा रहा हूँ यहाँ से नीर वाटरफॉल के लिए। यहाँ आने के लिए बेसिकली आप अपनी कार या बाइक के थ्रू आ सकते हो। अगर आपके पास कार या बाइक नहीं है तो आप रेंट पे लेके भी आ सकते हो। ऋषिकेश सिटी यहाँ से 12 या 13 किलोमीटर समथिंग दूर है, और अगर आप लक्ष्मण झूला से आते हो तो वो 5 या 6 किलोमीटर का समथिंग डिस्टेंस है। ऐसे छोटे छोटे वाटरफॉल आपको रास्ते में देखने को मिलेंगे, तो मैं यहाँ के जो 3 अट्रैक्टिव वाटरफॉल है आपको वहाँ लेके चलता हूँ। ये है वाटरफॉल नंबर 1। कितना खूबसूरत लग रहा है। वाटरफॉल नंबर 2 बहुत ही खूबसूरत जगह है, मन करता है पूरे दिन यहीं पड़े रहो। पानी बहुत ही साफ है, एकदम क्रिस्टल क्लियर। ये हम फाइनली पहुंच गए वाटरफॉल नंबर 3 पे। यार सही में बहुत ही ब्यूटीफुल जगह है। कसम से यार मेरा अंदर का मेंढक ऐसा कूद रहा है ना कि मन कर रहा है अभी कभी उसमें मैं जंप कर दूं, पर मैं एक्स्ट्रा कपड़े लाया नहीं। इसके अलावा भी 2 वाटरफॉल और है ऋषिकेश में, अगर आप जाना चाहें तो। एक है पटना वाटरफॉल, एक है टाइगर वाटरफॉल। मेरे पास अभी दिन कम है इसलिए मुझे वापस जाना होगा। नेक्स्ट टाइम फिर कभी जाऊंगा मैं वहाँ पर। तो पहले मैंने ड्यू किया था, सोचा डर के आगे जीत करते, पर जैसे ही इस प्लेटफॉर्म पर मैं आया मेरी ना फट के 4 हो गई है। तो कल को अगर तुम्हें भी कोई बोले कि मुझे डर नहीं लग रहा है तो कसम तो उसकी भी फट रही होती है। अभी हम जा रहे हैं 16 किलोमीटर की राफ्टिंग के लिए।